नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप सब। आशा है कि आप सब ठीक होंगे। दोस्तों, आज जो मैं आप लोगों के लिए वीडियो लेकर के आया हूं, ये हमारे चैनल का सबसे नया और कुछ अलग ही वीडियो है। इस वीडियो में हम आपको दिखाएंगे कि ये इंटेक्स का होम थिएटर है 5-in-1 का, और इसमें क्या है प्रॉब्लम वो हम दिखाते हैं। जैसा कि आप देख सकते हैं, ये स्विच मैंने ऑन कर दिया है। ये SD कार्ड मैंने इसमें लगा दिया। अब इसमें मैं प्रॉब्लम दिखाता हूँ आपको कि आखिर प्रॉब्लम क्या है। देखिए दोस्तों, इसमें जो प्रॉब्लम है, ये इसमें एक ही स्पीकर बज रहा है, बाकी 4 कनेक्टर जो है इसमें आवाज़ नहीं आ रही। देख सकते हैं। आज हम इसी को रिपेयरिंग करने जा रहे हैं। तो चलिए फटाफट हम इसको खोल लेते हैं। देखिए दोस्तों, ये इसका सर्किट है। और इसमें ऐसी जो लगा पड़ा है ऑडियो ऐसी, वो है 1 2 3 ऐसी लगा पड़ा है। अब हम ये देखते हैं कि इसमें से कौन सा ऐसी ख़राब है। ये जो साउंड का प्रॉब्लम होता है, ये अक्सर ऐसियों का ही होता है। और ये जो एक यहाँ पे है 20-30 ऐसी लगा पड़ा, ये है इसका धमक के लिए। और ये 3 ऐसी दिया हुआ है जो इसका ये कनेक्टर है 5 कनेक्टर, इन 5 में आवाज़ आने के लिए। तो चलिए एक बार हम फिर से लगा करके दिखाते हैं आपको ऑन करके। ये बज रहा है, ये नहीं बज रहा, ये नहीं बज रहा, ये नहीं बज रहा है, और ये भी नहीं बज रहा है। तो अब ये हम कैसे चेक करेंगे जो इसका जो ऐसी है वो कौन सा है, इन चारों का जो ऐसी है वो कौन सा है। तो इसके लिए हम इसमें लगा दिए और यहाँ क्लिक करेंगे। नहीं बज रहा, नहीं बज रहा, और इस पे लगाएंगे। ये इसका ऐसी है, यानी ये ऐसी ठीक है, ये ऐसी ठीक है, और ये दोनों ऐसी खराब है। इसका जो पॉइंट आया हुआ है, इससे भी आप पता कर सकते हैं। इसका ये पॉइंट है, इसका ये पॉइंट है, और इसका ऐसे करके घूम के आया हुआ है ये पॉइंट। और जो धमक पर चल रहा है, धमक के लिए देख सकते हैं यहाँ पे 20-30 ऐसी है, इससे धमक हो रही है। और ये सिस्टम ऐसी है, ये पूरे सिस्टम को ऑपरेट करता है। तो चलिए हम इस ऐसी को चेंज करते हैं, फिर देखते हैं कि हमारा प्रॉब्लम सॉल्व हो। तो देखिए दोस्तों, इसमें जो एसी लगा हुआ है, एसी का नंबर है, डबल कोर का एसी है ये, और एसी का नंबर है
2025 TDA 2025। तो अभी हम यही IC लेकर के इसमें चेंज करेंगे। दोनों IC हमने खोल दिया है, ये आप देख सकते हैं। दोस्तों ऐसे सोल्ड करने से पहले हम थोड़ा पेस्ट लगा देते हैं इसमें, ताकि सोल्डिंग बढ़िया से हो। मैंने पहले भी बता रखा है, ऐसे सोल्ड करते टाइम थोड़ा ये ध्यान रखें कि ऐसी हीट नहीं होना चाहिए। ऐसी अगर सोल्ड करते टाइम हीट हो गया तो समझ लीजिए ऐसी काम नहीं करेगा, ऐसी फूक जाएगा, नया ऐसी भी खराब हो जाएगा। इसलिए सोल्डिंग आयरन ज़्यादा देर ऐसी के पिन पे ना रखें। दोस्तों मैंने एक ऐसी लगा दिया है और दूसरा ऐसी मैं लगाने जा रहा हूँ। मेरा दोनों ऐसे लग गया दोस्तों। अब मैं इसको थोड़ा थिनर से साफ कर देता हूँ, क्योंकि थिनर से साफ करने की यही आवश्यकता है कि अगर आप का सोल्डिंग पेस्ट जो है कहीं न कहीं चिपक के रह गया है एक दूसरे पिन को शॉर्ट करने को, तो फिर आपका जो है ऐसी जल्दी फूक जाएगा। नया ऐसी 2-4 दिन में ही फूक जाएगा, या घंटे 10 मिनट आधा घंटा में भी फूक सकता है, क्योंकि ऐसी और ट्रांजिस्टर बड़ा नाजुक चीज़ होती है। काम करने के बाद में काम की जो सफाई होती है, फिनिशिंग होती है, वो भी ज़रूरी होता है। ये नहीं कि काम हमने कर दिया और फ्री हो गए। अब आप देख सकते हैं कि इसमें कोई ये नहीं कह सकता कि हमने इसमें ऐसी चेंज किया है। जैसे लग रहा है कि कंपनी से अभी ऐसे चेंज होकर के आया है, अभी बराबर हो गया। अब मैं इसको चेक करके दिखाता हूँ आपको। ये साउंड के प्रॉब्लम में अक्सर जो है ऐसी का ही मसला होता है। ऐसी बदल दीजिए। हाँ, ये चेक करना होता है कि कौन सा ऐसी हम बदलें। तो जो हमने बताया है, ये ग्रिड ऐसी पे ग्रिड होता है, ग्रिड को आप चेक करेंगे। जिस पे ग्रिड नहीं आ रहा हो उस पे फिर सप्लाई चेक कीजिए, जो सप्लाई ऐसी पे आ रहा है कि नहीं। अगर ऐसी पे सप्लाई आ रही है तो 100% उसका ऐसी खराब होता है। ऐसी चेंज कर दीजिए, 1 नंबर चलेगा, कोई दिक्कत नहीं।
चेक करने के लिए मैं 2 स्क्रू इसमें टाइट कर देता हूँ। और अगर वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कमेंट शेयर ज़रूर कीजिएगा, मुझे सपोर्ट कीजिएगा। मेरे चैनल पे जाकर के देखिएगा, और भी कई वीडियो मैंने डाल रखा है, टेलीविज़न सर्विस से लेकर के और सेटअप बॉक्स सर्विस तक। तो देखिए मैंने इसको ऑन करने के लिए अब सॉकेट वगैरह सारा लगा दिया है मैंने। ऐसे भी मैंने चेंज कर दिया, आपको दिखा दिया मैंने। और अब जो है इसको ऑन करने जा रहा हूँ। अब ये देखते हैं कि जो मेरा एक ही पॉइंट में आवाज़ आ रहा था कनेक्टर में, अब सभी में आ रहा है कि नहीं। इसमें तो पहले भी आ रहा था, इसमें आ गया, इसमें आ गया, इसमें भी आ गया। मेरा सभी पिन में कनेक्टर में अब आवाज़ आ रहा है। जब आपका एक ही पॉइंट काम कर रहा हो तो और बाकी ऐसी को सप्लाई यहाँ चेक कर लेंगे। ये जैसे अर्थ का हो गया माइनस का, और इस पे ये पॉजिटिव सप्लाई आ रही है। मीटर से दिखाता हूँ मैं। ये देखिए इस पिन पे जो है पॉजिटिव सप्लाई आता है। मीटर पे देखिए इस पे पॉजिटिव सप्लाई आता है। तीनों ऐसी पे पॉजिटिव सप्लाई आ रही है। तो आप आराम से जो है ऐसे चेंज कर देंगे तो चल जाएगा। ये है, ये है और ये है, तीनों पे जो है वोल्टेज बराबर आ रही थी, इसलिए मैंने इसका ऐसे चेंज कर दिया। और जो इसका ग्रिड का पिन होता है वो ये होता है, ये वाला। तीनों में ये वाला ग्रिड का पिन होता है, इसमें भी ये होता है। तो आपको वीडियो कैसा लगा कमेंट्स में ज़रूर बताएं। नेक्स्ट वीडियो लेकर के फिर से आएंगे आप लोगों के बीच में। तब तक के लिए धन्यवाद। ये आप देख सकते हैं वही इंटेक्स का पीस है जिसको मैंने अभी बनाया है। थैंक यू सो मच।